ये यहाँ कैसे? ओह नो, वो मुसीबत में है। कूद जाओ। दोस्तों भागो! चलो निकलो! नहीं, ये नहीं हो सकता। रुको। आ जाओ! मैं उड़ के उड़ चला! हम जीत गए। डेबी, कहाँ है वो? कहाँ है डेबी? डेबी? डेबी नो। ये मैंने क्या कर दिया? ओह डेबी। तुम ठीक तो हो ना? बेटी, मेरी बेटी, पिछले 1 मिनट में ही मिली हुई मेरी बेटी। डैड, हाँ, आप कितने स्ट्रांग हो। इन्होंने मेरी जान बचाई। ओ मेरे बच्चे। मॉम, क्या हम इन्हें रख सकते हैं प्लीज? मैं वो 1 मिनट, कुछ भी कहने से पहले ये देख लो। रुको रुको, और भी है। और ये मेरे दिल के सबसे करीब है। सुनो मेरी जान, मुझे माफ भी कर दो, कहो तो हर दिन कहूंगा सॉरी। ओह नो। तुम हमेशा गधेड़ू ही रहोगे। एकदम कड़क पर है किसकी? ओह टेरेंस, मुझे हमारी शादी याद आ गई। ये आपके लिए, ये आपके लिए, भाइयों और तुम्हारे उनकी लिए। बहनों, बर्ड्स और पिग्स, हम यहाँ आज इकट्ठा हुए हैं इन दोनों लंबी चोंच वालों के लिए। और सिर्फ इसीलिए नहीं कि आज इनकी शादी हो रही है, बल्कि इसलिए भी क्योंकि इनमें से एक हमें मारना चाहती थी। अब ये अपने पति को मारेगी। खतरनाक औरत। कितनी इमोशनल शादी है ना? हाँ सच में। पर माइटी ईगल आखिरी मिनट पे उड़ते हुए आया और इसने हम सबकी मेहनत का क्रेडिट ले लिया। मेरा हीरो नंबर 1 बेबी। आई लव यू। जल्दी खत्म करो। अब आप दोनों पति पत्नी हुए और आप चाहें तो एक दूसरे को किस भी। अरे वाह, ईगल आंटी जोश में, आओ अंकल बेहोश में। गो ज़ेडा, गो डैड। सुनिए सुनिए सब लोग, मुझे देखिए। हाय हाय, यहाँ देखिए। मैं थैंक यू कहना चाहूंगी उसको जिसकी वजह से आज हम सब यहाँ हैं। हमारा हीरो रेड। Cheers to Red! Oh, thank you दोस्तों, thank you, I love you too. तुसी ग्रेट हो रहे। Wow, thank you guys. बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत। लगता है तुम अब भी हीरो हो रेड। ओके दोस्तों, मैं बहुत खुश हूँ। मेरे लिए बहुत सम्मान की बात है और मैं 2 मिनट, बस 2 मिनट, मैं अभी आया।
क्या स्पीच थी। एक्सक्यूज मी थोड़ा एक सेकंड जरा देख के। एक्सक्यूज मी। या हे सिल्वर। हाँ? वाओ, थैंक यू दोस्तों। थैंक यू इतनी इज्जत और प्यार देने के लिए। मैं आपके प्यार के बिना ये नहीं कर पाता। कैसे बताऊं, मैं बहुत खुश हूं, पर हीरो मैं नहीं हूं, ये है। तो मैं क्यों? ये हमारी क्लास वाली सुपर लड़की है ना। यही है हमारी असली हीरो सिल्वर के प्लान की वजह से ही हम महाहत्यार को रोक पाए, और इसी की वजह से हम सबकी आज जान बच पाई है। रेड, ये सब मैंने अकेले तो नहीं किया। राइट, हम सब एक टीम है। हमारी सुपर टीम के बिना हम कुछ नहीं कर पाते। चक और बॉम्ब और कॉटनी और गैरी और लेनर्ड। वैसे लेनर्ड के बिना भी हम कर ही लेते। उसने खास कुछ किया है नहीं वैसे। हमरे वजह से तो सब हुआ है। सबमरीन कौन लाया था? तुम्हारा चाचा। और हमारा माइटी ईगल। कितना हैंडसम। और हमारी सबसे ज्यादा हेल्प की है इन प्यारे नन्हे बच्चों ने। अगर हम एक साथ हैं तो याद रखना, हमें कोई नहीं तोड़ सकता, इस सुपर धागे की तरह। कमाल कर दिया सिल्वर। मॉम, मुझे भी इंजीनियर बनना है। क्या बात है सिल्वर। ओके गैरी, शुरू करो। ठीक है। अरे वाह, ये वो देखो, वो हम है। देखिए, ये सब हैं आपके असली हीरोज, आपके प्यार के असली हकदार। मैं नहीं। तुम्हारे लिए प्यार और भी बढ़ गया रेड। देखा, तुम अब अकेले नहीं हो। हे, मेरी शादी हो गई, पर पार्टी अभी बाकी है।